हेलो दोस्तों, नमस्कार। इलेक्ट्रिक टेक्निकल वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज नरेंद्र भाई आपके लिए लेके आए हैं एक पंखा रिपेयर करने की वीडियो। इस वीडियो में आपको पंखे की रिपेयरिंग की पूरी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, मैं इस पंखे की प्रॉब्लम बता देता हूँ आपको। इस पंखे में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि ये कुछ देर चलता है और जाम हो जाता है। जैसे कि आधा घंटा या 15 मिनट 1 घंटा चलने के बाद ये फैन पूरी तरीके से जाम हो जाता है, अटक जाता है। दोस्तों, ये साथ ही साथ आवाज़ भी बहुत करता है। इस पंखे में आवाज़ की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। और दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये पंखा जाम होने का कारण क्या था, ये जाम क्यों हो जाता था। आवाज़ तो चलो आवाज़ समझ में आती है कि बैरिंग सूख जाते हैं, ग्रीस सूख जाती है और बैरिंग आवाज़ करना शुरू कर देते हैं। लेकिन इसमें दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई थी कि कुछ देर चलने के बाद ये पंखा जाम हो जाता था। तो दोस्तों, आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, कई बार क्या होता है, आप सब्सक्राइब तो कर लेते हैं लेकिन बेल आइकन बटन को नहीं दबाते और मेरी जो नई वीडियो होती है वो आपको प्रोवाइड नहीं हो पाती। तो मेरी आने वाली वीडियो आपको मिल सके और मेरी वीडियो को आप देख सकें और इलेक्ट्रिक टायरिंग की नॉलेज आपको पूरी तरीके से मिल जाए, इसलिए दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके और वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, ये मैं बात इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे इस चैनल पे 250 प्लस वीडियो हो चुकी है और कोई भी वीडियो वायरल नहीं हो पा रही है। शायद ही आपके पास वीडियो नहीं पहुँच पा रही है। इसलिए दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ और इलेक्ट्रिक रिपेयरिंग की नॉलेज बढ़ाते रहें। ओके दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आपको वीडियो के बारे में बता देता हूँ, पंखे के बारे में, कि पंखा जो जाम हो जाता था ये, इसकी रिपेयरिंग के बारे में मैं आपको पूरी रिपेयरिंग के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों, पहले तो हमने ये पंखा खोल लिया है। जो ऊपर वाला बैरिंग था दोस्तों, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। ये बैरिंग भी सही है और कोई आवाज़ नहीं है किसी भी तरीके की इसके अंदर। तो दोस्तों, मैंने इस बैरिंग को तो कुछ नहीं किया, सिर्फ बैरिंग को साफ़ किया है। साफ़ करने के बाद इसमें थोड़ा सा मोबिल ऑयल डाल रहा हूँ, जिससे कि बैरिंग हल्का सा जाम होगा तो फ्री हो जाएगा। तो फ्री होने के बाद मैं इसमें ग्रीस भरूँगा। ग्रीस भरने के बाद दोस्तों इस बैरिंग का काम तो हो जाएगा ख़त्म, क्योंकि इसके जो ऊपर का कवर है उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, ये कैस्ट्रोल ग्रीस है। कैस्ट्रोल ग्रीस इसी तरह के डब्बे में आती है, पाउच में आती है। दोस्तों, उस पाउच का यूज़ ना करें, क्योंकि पाउच में ज़्यादातर दोस्तों ग्रीस लोकल आती है और बैरिंग को स्मूथ करने के बजाय उसमें आवाज़ पैदा कर देती है। तो बैरिंग आवाज़ करना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, ये जो डिब्बा आता है आधे किलो का कैस्ट्रोल का ओरिजिनल ग्रीस ही यूज़ करें। और मैंने भी इस ऊपर वाले बैरिंग में कैस्ट्रोल की ग्रीस ही लगाई है और इसके ऊपर वाले कवर में कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो मैं इस कवर को पंखे के साथ कस देता हूँ इसमें, क्योंकि कोई प्रॉब्लम नहीं है और बैरिंग भी स्मूथ है एकदम, बैरिंग फर्स्ट क्लास है। लेकिन दोस्तों, ये जो नीचे वाली साफट थी, पंखे की स्टेटर के नीचे वाली साफट है, ये साइज कटा हुआ है। देखिए, बैरिंग भी इसमें काफ़ी लूज था, काफ़ी गैप आ चुका है। यही कारण था दोस्तों जो पंखा कुछ देर चलने के बाद जाम हो जाता था। जो जाम होने वाली प्रॉब्लम है दोस्तों, वो इसी की वजह से आती थी, क्योंकि साफट का साइज कट चुका था। पहले तो दोस्तों ये बैरिंग जैसे ग्रीस सूख गई थी, उसके बाद ये बैरिंग जाम हो गया था। जाम होने के बाद इसको ये पंखा चलता रहा कंटिन्यू। तो चलते चलते जब बैरिंग जाम हो गया तो इसकी साफट घूमना शुरू हो गई। जब दोस्तों ये साफट घूमना शुरू हो जाती है तो ये साफट कटना शुरू हो जाती है, क्योंकि इसे ऑयल तो मिल नहीं रहा अंदर से, इसलिए साफट कटना शुरू हो जाती है। और फिर कुछ टाइम बाद ये प्रॉब्लम आ जाती है कि पंखा चलते चलते जाम होना शुरू हो जाता है। तब दोस्तों हम सोचते हैं कि यार पंखा जाम होना शुरू हो गया। पहले तो आवाज़ को बर्दाश्त कर लिया, जब आवाज़ बर्दाश्त से बाहर हो गई, जब पंखा चलना बंद हो गया, फिर हमने सोचा इस पंखे को सही करवा लें। लेकिन काफ़ी देर हो चुकी होती है दोस्तों। इसमें क्या है, जो साफट का साइज़ होता है ये कट चुका होता है। अगर दोस्तों हम इसको वेल्डिंग करवाएं, खराद करवाएं, तो जो इसकी वाइंडिंग है वो नष्ट हो जाएगी। फिर हमें इसकी वाइंडिंग भी करवानी पड़ेगी और जो फैन का खर्च है वो 500 से 600 रुपये तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, इसी खर्च को बचाने के लिए जब पंखे में आवाज़ या शोर पैदा होने लग जाए हल्की सी भी, तो फ़ैन की सर्विस करवा लेनी चाहिए, इसकी ग्रीसिंग भी करवा लेनी चाहिए। तो दोस्तों, जैसे कि साफट का साइज़ काफ़ी कट चुका था, तो मैंने इसको सुम्मी की मदद से इसके जो साफट का साइज़ कटा हुआ है चारों तरफ से, मैं इसमें कट मार रहा हूँ। ये कट जब पूरी तरीके से लग जाएगा चारों तरफ से,
तो जो बैरिंग का साइज कटा हुआ है वो साइज पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों मैं ये पहले कट मार लेता हूँ। कट मारने के बाद आपको दिखाऊंगा इसमें बैरिंग किस तरह से बिल्कुल टाइट फिक्स हो जाएगा इसके अंदर। तो ये जो कट मारने वाली प्रक्रिया है ये पूरी हो जाए, फिर दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा इसमें बैरिंग किस तरह से बिल्कुल टाइट हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें, लाइक करेंगे तो शेयर भी करें, वीडियो को शेयर भी करेंगे तो ये वीडियो और लोगों तक पहुंचेगी और मुझे हौसला भी मिलेगा कि मैं और इससे अच्छी वीडियो आपको बना के दिखा सकूं। जैसा कि दोस्तों देखिए मैंने कट मारा है, चारों तरफ से आपको दिख भी रहा है कि इसमें जो पंच किया था मैंने सारा वो इसमें कट लग चुका है। तो दोस्तों अब मैं इसमें बैरिंग बैठाऊंगा, जो नया बैरिंग है इसमें आपको लगाऊंगा। पहले तो हम पुराना बैरिंग निकाल लेते हैं जो इस कवर में लगा हुआ है, जो बैरिंग जाम है। तो दोस्तों ये पुलर आता है बैरिंग निकालने वाला, क्योंकि ढक्कन के पीछे से जो फैन का कवर है इसके बैक साइड से खुली जगह नहीं है, तो ये पुलर आता है बैरिंग निकालने के लिए। तो इसकी मदद से मैं इस बैरिंग को निकाल लेता हूँ, तो बड़ी आसानी से ये बैरिंग निकल जाएगा। फिर इसमें एक नट लगा हुआ होता है, इस पुलर को बैरिंग में फांसना होता है और जो ऊपर वाली सापट है इसको पकड़ के नट को घुमाना होता है खाली। और ये देखिए दोस्तों ये बैरिंग बाहर आ गया, कोई दिक्कत नहीं हुई, आसानी से ये बैरिंग निकल गया। ना ढक्कन को कोई डैमेज हुआ, ना ढक्कन को कोई चोट मारनी पड़ी, बैरिंग भी आसानी से निकल गया। देखिए दोस्तों ये कवर भी फर्स्ट क्लास है, कोई दिक्कत नहीं है कवर के अंदर। अब दोस्तों मैं इस स्टेटर में 6201 नंबर का बैरिंग SEH कंपनी का है, SEH के बैरिंग भी अच्छे। दोस्तों सोच रहे होंगे आप मैंने स्टेटर में वार्सल क्यों लगाए। दोस्तों इसमें मैंने वार्सल इसलिए लगाए, वैसे तो इसमें स्प्रिंग लगती है दबाव बनाने के लिए, बैरिंग का दबाव बनाने के लिए, लेकिन इसका साइड कट चुका था इसलिए मैंने इसमें स्प्रिंग नहीं लगाया, क्योंकि अगर स्प्रिंग लगाऊंगा तो बैरिंग को और आगे की तरफ फेंकेगा और फिर ये साइज़ दोबारा से कटना शुरू हो जाएगा। तो मैंने इसमें दोस्तों वार्सल लगा दिए हैं। वार्सल लगाने के बाद बैरिंग सेट करूँगा। और ये पंखे का रोटर है, रोटर में हल्का हल्का रेगमाल मार लेते हैं दोस्तों, क्योंकि इस रोटर में जंग भी लग चुका था और काफ़ी कार्बन सा भी आ गया था। तो दोस्तों ये रेगमाल से हम इसको साफ़ कर लेंगे। जब ये क्लीन हो जाएगा, जो पंखे में स्टेटर में मैग्नेट बनती है वो इसी रोटर की मदद से पंखा घूमता है। तो क्लीन रहेगा, रेगमाल इसलिए मारा है, क्लीन रहेगा तो अच्छी स्पीड आएगी, अच्छा दबाव बनेगा मैग्नेट का और पंखे में ताकत भी रहेगी। तो दोस्तों अब ये 6201 नंबर का बैरिंग है, इसके कवर को खोल के मैं इसमें कैस्ट्रोल की ग्रीस भरूँगा, कि दोस्तों ग्रीस ही बैरिंग की जान होती है। दोस्तों मैं फिर से कहूँगा कि कैस्ट्रोल का ग्रीस ही यूज करना है, जैसा कि मैं इसमें कैस्ट्रोल का ही ग्रीस लगा रहा हूँ। लोकल ग्रीस तो बैरिंग में लगाना ही नहीं है दोस्तों। लोकल ग्रीस बैरिंग में लगाने का मतलब है कि बैरिंग को फ्री नहीं किया, आवाज़ पैदा हो गई उसके अंदर। तो इसलिए दोस्तों कैस्ट्रोल का ग्रीस इसमें लगाएं। और मैंने ये बैरिंग का कवर भी बैठा दिया है। अब दोस्तों मैं स्टेटर में बैरिंग सेट करूँगा। तो दोस्तों बैरिंग सेट करने से पहले जो मैंने इसमें कट मारा है, सुन्नी से पंच किया था, उस जगह पे थोड़ा सा मैं एल्फी डाल दे रहा हूँ। जो एल्फी डालूंगा तो जब हम बैरिंग को इसमें ठोकेंगे, बैरिंग इसमें लगाएंगे तो बैरिंग इसमें फिक्स हो जाएगा एल्फी की मदद से, दोबारा से इसे मतलब घूमने का मौका नहीं मिलेगा। अगर दोस्तों ये ज़्यादा लूज होता, ज़्यादा गैप आया होता तो मैं इसमें एरोलाइट लगाता। ज़्यादातर एरोलाइट भी यूज हो सकता है, इसलिए इसमें ज़्यादा गैप नहीं था, इसलिए मैंने एल्फी डाल के और ये बैरिंग को इसमें ठोक दिया है। और बैरिंग हथौड़ी से ठोक रहा हूँ। देखिए दोस्तों काफ़ी टाइट जा रहा है, बैरिंग लूज बिल्कुल भी नहीं है। अगर ये लूज होता तो दोबारा ये वाली प्रॉब्लम आ सकती थी इसके अंदर, लेकिन बैरिंग फर्स्ट क्लास हथौड़ी की चोट से ही गया है। अगर हाथ से फ्री हो जाता तो कोई फ़ायदा नहीं होता पंच करने का। हथौड़ी की चोट से बैरिंग टाइट जा रहा है, तो समझ लो कि बैरिंग बिल्कुल फिक्स हो गया। अब ये बैरिंग कभी भी जल्दी लूज नहीं होगा। और जो एल्फी डाली थी इससे ये बैरिंग और भी मजबूती से सापट में चिपक जाएगा। दोस्तों मैंने ये कवर भी बैठा दिया है पंखे का। अब पंखे का कवर बैठा के मैं इसको टाइट कर लेता हूँ। टाइट करने के बाद मैं इसके कनेक्शन के बारे में भी आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसमें तीनों पेच पंखे के लगा देता हूँ इसके अंदर, और स्क्रू ड्राइवर से इसको एक एक पेज को थोड़ा थोड़ा कसूँगा, जिससे कि इसकी सेटिंग पूरी तरीके से आ सके, थोड़ी सा हमें इसमें चोट ना मारना पड़े। तो मैं हल्का हल्का कस देता हूँ इसको।
बिल्कुल हल्के हल्के से ही कसना है इसको दोस्तों, एक तरफ से ज़्यादा नहीं कसना है, कहीं दूसरी तरफ का कवर खुला रह जाए। तो तीनों पेचों को बिल्कुल बराबर बराबर कसना है। जब बराबर बराबर कसेंगे हम तो इसमें सेटिंग बैठाने की, हथौड़ी की चोट मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही दोस्तों मैंने तीनों पेचों को बिल्कुल हिसाब से कसा था और पंखा देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया है, कोई इसमें अटकन नहीं है, पंखा भी सही घूम रहा है। अब मैं इसमें कैपेसिटर लगा के आपको इसके कनेक्शन के बारे में बताता हूँ, कनेक्शन के बारे में बताऊँगा और कंप्लीट करके इस पंखे को चला के भी दिखाऊँगा आपको। तो जो ये फ़ैन क्लिप है पहले मैं इसमें कस देता हूँ। तो दोस्तों मैंने फ़ैन क्लिप इसमें कस दिया है। अब इसमें दोस्तों फ़ैन में 4 वायर हैं, 2 रेड कलर की हैं और 2 ब्लैक कलर की हैं। तो इसमें दोस्तों जो 4 वायर हैं, 2 रेड 2 ब्लैक, तो हमें क्या करना है, जो एक रेड एक ब्लैक है उन दोनों को आपस में कंबाइन कर देना है। दोनों को कंबाइन कर देंगे, कॉमन कर देंगे दोनों को। जो एक ब्लैक एक रेड बची है उसको मैंने कैपेसिटर में जोड़ दिया है। तो दोस्तों देखिए कैपेसिटर में एक रेड तार जुड़ी हुई है, एक ब्लैक तार जुड़ी हुई है। और जो रेड है, जो रनिंग वायर होती है इसमें, वो रेड कलर की है। जो स्टेटर में रनिंग वाइंडिंग होती है उसमें से रेड कलर की तारें निकलती हैं, इसी पे मेन कनेक्शन होता है। और पंखा राइट घूमेगा, दोनों रेड कलर में राइट घूमेगा तो कनेक्शन ठीक है। अगर लेफ़्ट पंखा घूमता है तो जो इसमें हमने रेड कलर की 2 वायर हैं उनको खाली एक्सचेंज कर लेना है, उन दोनों को एक्सचेंज कर देंगे तो पंखे का जो लेफ़्ट कनेक्शन था वो राइट हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से पंखे के चक्कर चेंज किए जाते हैं, रेड कलर को चेंज किया और ये मैंने कनेक्शन कर दिया और पंखा देखिए फर्स्ट क्लास स्मूथ चल रहा है और इसकी लाइफ भी बन चुकी है। दोस्तों इसी तरीके से पंखे को रिपेयर करना है। ओके दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके दोस्तों, थैंक यू।